ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وحق لا إله إلا الله محمد رسول الله نعمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله صدق الله العظيم اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے معزز باوقار علماء کرام حفاظ کرام و شعراء عظام دور و نزدیک سے آئے ہوئے اس کانفرنس میں مسلمان ہمتی بہادر عزت مآب پردہ نشین ماں بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مدرسے میں آنے کے بعد تعمیری کام دیکھنے کے بعد میں اتنا گدگد ہو گیا کہ یوں مان کے چلیے کہ میں بنا تیل کا پکوڑی ہو گیا۔ آپ لوگ اگر بنا تیل کا پکوڑی نہ دیکھے ہوں تو ہم کو دیکھ لیجئے، اس وقت میں بغیر تیل کا پکوڑی ہوں۔ مدرسے کی تعمیر دیکھ کر کے اور یہ گیٹ دیکھ کر کے اور یہ یہاں سے وہاں تک لمبی عمارت اور اسٹیج، میرے خیال سے ارونا کرونا کے بعد پہلی بار آنے کا اتفاق ہوا ہے۔ ویسے تو بیسوں برس پہلے جب مولانا مقبول خان صاحب بالکل شیر کی طرح گرجتے تھے تو میرا بچپنا تھا، اب وہ بیچارے بالکل بوڑھے شیر ہو گئے ہیں، اللہ ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے۔ الحاج قاری عین الدین صاحب، قاری نظام الدین صاحب اور چھوٹے بڑے حاجی صاحب، یہ تمام کمیٹی کے ممبران محنت مشقت کر کے یہ تعمیری کام خوبصورت، یہ دینی قلعہ بنا کر کے کمیٹی کے ممبران، یہ دیکھیے میں کہہ رہا تھا یہ دینی قلعہ کی تعریف کر رہا تھا کہ اتنے میں کسی بہن نے 20 روپیہ اور یہ ایک پائل نبی کے عشق میں پاگل ہو کر کے بھیجا ہے، قابل مبارکباد ہیں وہ خاتون جن کا نعرہ اس کانفرنس میں لگ جائے۔ بڑی بڑی ریلیوں میں بہن جی کا نعرہ لگتا ہے لیکن وہ خوش قسمت خاتون ہے جن کا اس جلسے میں نعرہ لگ جائے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ، جس خاتون نے بھیجا ہے وہ قابل مبارکباد ہے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ۔ اور عورت کا نام نہیں معلوم ہے تو کم سے کم جو عورت ہے اس کے گھر کا نام معلوم ہے؟ مولانا صاحب جو لا کے دیے ہیں آپ نہیں معلوم ہے؟ قابل مبارکباد ہیں وہ خواتین، وہ ماں بہنیں جنہوں نے بھیجا ہے۔ مجھے امید ہے قاری ریاض الدین صاحب آپ نے اتنا کام کیا ہے کہ ابھی تو اجر اجر آیا ہے، انشاءاللہ پیئر پیئر بھی آئے گا، پیلا پیلا بھی آئے گا۔ اور کمیٹی کے ممبرانوں نے تو کام کر کے یہ بتا دیا ہے، ارے واہ بھائی، بھلوان کے رہنے والے ہیں رمضان بھائی، اور 1,000 روپیہ دے رہے ہیں، یا اللہ قبول فرما لے اور جن مرغوں کے نام سے دیا ہے ان کی مغفرت فرما دے۔ آپ سے گزارش کروں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت،
दारुलूम अहले सुन्नत गौसिया, नारे तकबीर उलमाए अहले सुन्नत। ये देखिए कलीम खान की बीवी ने, कलीम खान की बीवी ने एक थान चांदी भेजा है, या अल्लाह उनको साहबे औलाद कर दे। नारे तकबीर अल्लाहू, जोर से बोलिए कलीम खान की बीवी जिंदाबाद, कलीम खान की बीवी जिंदाबाद। ये पूर्वांचल का बेवकूफ मुकर्रर है कि औरतों का भी नारा लगाता है। औरतों का नारा हम नहीं लगाएंगे तो मुर्शिद शमसुद्दीन साहब मौलाना शेर मोहम्मद साहब लगाएंगे। इसीलिए ना हमको बुलाया गया है। तो आप लोग जिस तरह से दूल्हा का जब सेहरा बनता है तो जितने कुल फुफा रहते हैं कहते हैं कि हमको पगड़ी बनाई चाहिए। जब सेहरा बांधा जाता है तो कहते हैं कि हमको जीना चाहिए, हमको पोखरा खनाई चाहिए। जितनी बहनें होती हैं कहती हैं कि भैया लड़का का ब्याह हो रहा है तो हमको पोखरा खनाई चाहिए। फूफा लोग कहते हैं कि हमको पगड़ी बनाई चाहिए। तो जितने दस्तार बंदी हो रही है, जितने लड़कों के घर वाले आए हैं, जरा पोखरा खनाई समझ करके, चाहे पगड़ी बनाई समझ करके मदरसे में तआवुन कर दें अपने मुर्दों के इसाल सवाब के लिए, ताकि अमर हो जाए। जब तक कुरान शरीफ पढ़ा जाएगा आपके मुर्दों को सवाब मिलेगा। और उलमा फरमाते हैं कि जहाँ 40 मुसलमान इकट्ठा होते हैं उसमें एक अल्लाह के वली भी होते हैं। कई 40 यहाँ मर्द औरत इकट्ठा हैं, इसमें अल्लाह के वली भी हैं। मौलाना मकबूल खान साहब, हम और आप दुआ करेंगे, या अल्लाह फलां साहब ने अपने मरहूम अम्मा के लिए, अपने मरहूम अब्बा के लिए, अपने मरहूम दादा के लिए, अपने मरहूम दादी के लिए, अपने मुर्दों के इसाल सवाब के लिए दिया है, या अल्लाह कबूल फरमा ले, उनकी मगफरत फरमा दे। जब ये मगफरत की दुआ की जाएगी, जितने उलमा हैं, जितने शोरा हैं, जितने चेयरमैन हैं, जितने जमींदार हैं, जितने पहरादार हैं, जितने चौकीदार हैं, सब लोग दुआ करेंगे तो बेड़ा पार हो जाएगा। कह दीजिए सुभान अल्लाह। उस नबी के अल्लाह, फिर पैसा आ गया 500 रुपया। हाफिज साहिल साहब जिनकी दस्तारबंदी हो रही है, उनके भाई ने 500 रुपया दिया है। साहिल साहब की अम्मा अगर हो तो वो भी दे दें, और उनके अब्बा हो तो वो भी दे दें, उनके खालू हो तो वो भी दे दें, उनकी खाला हो तो वो दे दें, उनके रिश्तेदार हो, साढ़ू हो, सड़वाइन हो, समधी हो, समधियाइन हो, वो भी खुशी में कुछ कुछ देते जाए, ताकि मदरसे का काम चलता चला जाए। तमाम फैक्ट्रियों में सामान पैदा होते हैं, लेकिन मदरसा गौसिया उलवल बाजार वालों ने ऐसी फैक्ट्री कायम की है, यहाँ कोई दुनिया का सामान नहीं पैदा होता है, आखिरत के सामान पैदा होते हैं, और इतने हाफिज कुरान पैदा होते हैं। मैं देखना चाहता हूँ कि कौन साहब ऐसे हैं जिनके घर का बच्चा हाफिज कुरान हुआ है और दूल्हा बना हुआ है, और उनके घर के लोग नगद नहीं तो उधार ही सही, कुछ पैसे का ऐलान करा दें, चाहे मटेरियल का ऐलान करा दें। ये देखिए साहिल हाफिज जी के भाभी की तरफ से आ गया है, भैया तो भेजे हैं, भाभी भेज रही हैं, अम्मा भेजेंगी और उसके बाद अब्बा भी भेजेंगे। अभी तो साफी सिर्फ साहिल हाफिज जी का आया है। जितने लड़के यहाँ से वहाँ तक हैं, खाली उनके घर वाले दे दे तो कारी राजुद्दीन साहब, कारी अनुद्दीन साहब बिल्कुल गदगद हो जाएंगे कि इतना पैसा आ गया है, सुभान अल्लाह। और आप लोग टुकुर टुकुर मत, ताकि वाह 200 रुपया और आ गया, या अल्लाह या रहमान। हमारी माँ बहनों के दरमियान भेजिए, हमारी माँ बहनें पैसा नहीं लाई हैं तो जेवर जरूर लाई होंगी, लेकिन जिस खातून का जेवर लाइएगा उनका जरा नाम भी पूछ करके आइएगा। और बाहर कमेटी के मेम्बरान उनवर बाजार वालों ने तो काम कर दिया है, इतना बड़ा काम। हाफिज शाह आलम साहब के वालिद साहब ने 500 रुपया दिया है, अल्लाह कबूल फरमा ले। अब देखिए धीरे धीरे पैसे की बरसात हो रही है, माशाल्लाह। देखिए छोटी छोटी बच्चियां आ रही हैं और माँ बहनें छोटी छोटी बच्चियों से पैसा भिजवा रहे हैं। अरे वाह, अरे साहिल हाफिज जी कौन है भाई, इनकी अम्मा इनके अब्बा तो नहीं? अरे साहिल हाफिज जी तो नहीं, खड़े हो जाए भाई। बाहर तुहार अम्मा, बाहर तुहार भैया, नारे तकबीर साहिल हाफिज जी के भैया, साहिल हाफिज जी की भौजी, इनकी अम्मा, इनके अब्बा, इनके खालू, जिंदाबाद जिंदाबाद, खाला। शादी तो हुई नहीं कि इनके साड़ू होंगे, है ना? अरे वाह भाई वाह, सुभान अल्लाह। ये देखिए साहिल के मामू, नारे तकबीर,
साहिल के मामू, साहिल के ममानी। मामू का आया है तो इंशाल्लाह ममानी की तरफ से आएगा। कै गो मामू है बाबू? साहिल कै गो मामू है? एक गो है कि पांच गो? तीन गो मामू है इंशाल्लाह। मामू और नहीं आए होंगे तो कहीं मामू सबकी तरफ से जरूर। हाँ, साहिल के अब्बू की तरफ से। वाह वाह सुभान अल्लाह, साहिल की अब्बू की तरफ से आ गया, मामू की तरफ से आ गया, ममानी का बाकी है, खालू का बाकी है, खाला का बाकी है, इंशाअल्लाह वो भी आएगा। अरे वाह भाई वाह, ये साहिल अब्दुल रहमान, वो दस्तार बंदी हुई है। अरे वाह भाई, हाफिज अब्दुल रहमान साहब जिनकी दस्तार बंदी हुई है उनकी अम्मा ने ये पायल भेजा है 500 रुपया। हाफिज अब्दुल रहमान जिंदाबाद, जोर से बोलिए हाफिज अब्दुल रहमान जिंदाबाद, उनकी अम्मा जिंदाबाद, उनकी अम्मी जिंदाबाद। अरे वाह वाह, अरे अब्दुल रहमान आप भी कौन है भाई, तेरी उम्र का चेहरा देख ले। अरे वाह भाई सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, हाफिज अब्दुल रहमान जिंदाबाद। या अल्लाह, अभी तो इनके अम्मा भेजी हैं, अब्बा भेजे हैं, अब वही और लोग आए हैं कि नहीं आए हैं? बहुत लोग आए होंगे सुभान अल्लाह। अरे अब्दुल रहमान के भैया आ गए 1000 रुपया, अब्दुल रहमान के भैया 1000, हाफिज अब्दुल रहमान के भैया 1000। देखो भाई है, इक्के हैं कि और हैं? अरे वाह वाह, अरे अब्दुल रहमान हाफिज के मामू आ गए। नारे तकबीर, हाफिज अब्दुल रहमान के मामू जिंदाबाद, हाफिज अब्दुल रहमान के मामू जिंदाबाद, हाफिज अब्दुल रहमान की ममानी जिंदाबाद। मामा से कह दिए ममानी की तरफ से दे दे, उनका भी नारा लग चुका है एडवांस सुभान अल्लाह। अरे बाप रे बाप, 2000 का नोट आ गया, हम तो समझ रहे थे कि बंद हो गया था, ये किसकी तरफ से आ गया भाई? अरे 2000 का नोट आ गया भाई, भाई के ससुर की तरफ। हाफिज आरिफ की दस्तार बंदी हुई है। अरे हाफिज आरिफ कौन है भाई? हाफिज आरिफ जिंदाबाद, हाफिज आरिफ जिंदाबाद। इनके दिया है वो, इनके भाई के ससुर, इनके भैया के ससुर, इनके ससुर ना है हाफिज अब्दुल रहमान के भैया ससुर 2000, हाफिज अब्दुल रहमान के भैया के ससुर 2000। अरे वाह भाई वाह, जब इनके भैया के ससुर 2000 दे रहे हैं, इनके ससुर कितना देते? अल्लाह ताला इनका ससुर जल्दी लगा दे, या अल्लाह इनका रिश्ता जल्दी से लगा दे। हाफिज आसिफ साहब सुभान अल्लाह, हाफिज आसिफ साहब कौन है भाई? हाफिज आसिफ साहब 500 रुपया आया है। अरे भाई हाफिज आसिफ साहब कौन है? अरे जरा चेहरा देख ले भाई, हाफिज आसिफ जिंदाबाद, खड़े हो जाओ दूल्हा, हाफिज आसिफ जिंदाबाद। क्या भाई खड़े नहीं हो पा रहे का? लंगड़े हैं? हाफिज आसिफ जिंदाबाद। वाह वाह, देखिए इनके भैया ने 500 रुपया दिया है, अल्लाह कबूल फरमाए। और ये देखिए माशाल्लाह, 5 × 5, 5 × 10, 5 × 15, 5 × 20, 2000 रुपया आ गया। वाह वाह, खुदा बख्श की तरफ से दस्तारबंदी हुई उनकी। वाह वाह, खुदा बख्श साहब की जानिब से 2000 रुपया आ गया। नारे तकबीर, खुदा बख्श साहब 2000 रुपया। रिजवान साहब, हाफिज रिजवान जिंदाबाद, हाफिज रिजवान जिंदाबाद। लड़के खड़े होने में लजा रहे हैं, इसलिए मैं नहीं कहूंगा कि आप खड़े हो जाइए, लेकिन पहचानने के लिए मैं कह रहा था, लेकिन एक हाफिज जी खड़े नहीं हुए तो हम खुदे लजा गए कि बताइए हमारे कहने पर खड़े नहीं कहा, इनको हम बेइज्जत थोड़े कह रहे थे कि इनको कह दिए जरा खड़े हो गए, ये लोग चेहरा देख ले। अरे निकाह होगा तो मोदी साहब कहबे करिए कि खड़े होकर सलाम करा, तो वो घड़ी ना लजाइए, वो घड़ी खट से कहे कि अस्सलाम वालेकुम। जब ब्याह हो जाए तब बिना तेल का पकौड़ी हो जाए, बिना कहे घर से खड़ा जाइए अस्सलाम वालेकुम। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये कौन हाफिज की तरफ से आया भाई? हाफिज आरिफ, हाफिज रिजवान जिंदाबाद, हाफिज रिजवान जिंदाबाद। वाह वाह, इनके घर वालों ने इतना रुपया भेजा है, अल्लाह कबूल फरमाए 1000 रुपया है, और आरिफ मियां के भैया ने 500 रुपया दिया है।